ओम। आज बंधुओं हम देखेंगे कि आयुर्वेद के अनुसार से रोग का क्या कारण है। आयुर्वेद बहुत ही प्राचीन ग्रंथ है। भारत में पुराने समय से वैद्य हुआ करते थे और उसी वैद्य के देख रेख में लोग बीमार होते थे तो निरोग हो जाते थे। वैद्य का कहना है कि शरीर रोगी के 3 कारण है, कफ, पित्त और वायु। इस तीनों में अगर संतुलन नहीं है तो आदमी रोग ग्रसित हो जाता है। आइए आज हम कफ के बारे में जानेंगे। कफ को हम कैसे जानेंगे कि कफ है? तो उसमें नाक से पानी आता है, आँख से पानी आता है, कान से कम सुनाई देता है, जीभ का स्वाद बिगड़ जाता है। तो ये कुछ लक्षण हैं। इस लक्षण से हम समझेंगे कि कफ है। कफ होने का क्या कारण हो सकता है? सबसे पहला कारण अधिक चिकनाई का सेवन करना। दूसरा, दूध या दूध से बनी पदार्थ, मिठाइयों का सेवन करना। तीसरा, फ्रिज की वस्तुओं का प्रयोग करना। चौथा, धूल धुएं वातावरण में रहना। और बहुत ज़्यादा देर तक ठंडे वातावरण में रहने से सर्दी होने का चांस रहता है। ये कुछ मूल कारण थे। सर्दी से हम निजात कैसे पा सकते हैं? तो सर्दी से निजात पाने के लिए हम ये देखें कि सबसे पहले कब्जियत रहता है आदमी को और मल का निष्कासन होना आवश्यक है। दूसरा कि हमें अदरक और लहसुन का सेवन करना चाहिए। शहद के साथ अदरक का जो सौंठ जिसको बोलते हैं उसको मिला करके 1 चम्मच सुबह शाम लेना चाहिए। चिकनाई वस्तु का कम प्रयोग करना चाहिए। धूल धुएं से हमें बचना चाहिए। और बहुत ज़्यादा ठंडा वातावरण है तो उसमें गर्म कपड़ा का प्रयोग करना चाहिए। आइए अब हम प्राकृतिक चिकित्सा में क्या कर सकते हैं। तो प्राकृतिक चिकित्सा में मुख्य रूप से ये कहा जाता है कि मल का निष्कासन आवश्यक है। तो कब्जियत दूर करने के लिए एनिमा का प्रयोग करना चाहिए, जिससे आपका मल निकल जाएगा और आप निरोग हो जाएंगे। गरम पैर स्नान करना चाहिए। धूप स्नान लेना चाहिए। ये नाक से जल नेति जो किया जाता है वो क्रिया करना चाहिए। प्राणायाम में सूर्यभेदी प्राणायाम दाहिने नाक से लेना और बाएं से छोड़ना, दाहिने से लेना और बाएं से छोड़ना, इस प्राणायाम को करना चाहिए। तो ये कुछ छोटे छोटे टिप्स थे जो अभी समय है, मौसम बदल रहा है। इस मौसम में सर्दी जुकाम से लोग ग्रसित हो सकता है। तो ये छोटा सा टिप्स था जो आप लोगों को बताया गया। इसे अगर हम जीवन में अपनाएंगे तो ज़रूर सर्दी से निजात पाएंगे। धन्यवाद।